बिल्डिंग करना दोस्तों देखिए जगह जगह पे उसे टांका मार के उसे रोकना पड़ता है दोस्तों। बिल्कुल ही झंझट खत्म दोस्तों। इस नया टेक्नोलॉजी का आप इस्तेमाल करिएगा दोस्तों। बिल्डिंग करने वाले जितने भी भाई हैं दोस्त, इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। कहीं पे भी कोई टांका नहीं लगाना है, कहीं से भी इसको उठा करके कहीं पे भी आप फिट कर सकते हैं दोस्तों। यूनिक तरीके से तैयार किया गया एक टूल है दोस्तों, जो बिल्डिंग लाइन पे काम करता है दोस्तों। कहीं पे भी इसको फिट करिएगा और कहीं पे भी इसको देखिए आपको पकड़ने का, माफ करने का, सारा कुछ का झंझट खत्म दोस्तों। एक बार इसको फिट करिएगा, वैसे को वैसे रहेगा दोस्तों। वीडियो कैसा लगा दोस्तों बताइएगा। बिल्डिंग लाइन का जितना भी आदमी है दोस्तों, ये वीडियो बहुत उपयोगी है दोस्तों, देखिएगा ध्यान से।